स्माइली इंजन और प्यारा बच्चा। एक छोटा गांव जो जंगल और बर्फीले पर्वत के बीच में था। उसी गांव में एक प्यारा बच्चा इब्राहिम रहता था। उसे खिलौनों से खेलना बहुत पसंद था। एक रात जब वो सोया तो उसने अपने आप को ऐसी दुनिया में पाया जहां उसकी मुलाकात बोलने वाले ट्रेन इंजन से हुई। दोनों में दोस्ती हो गई। दोनों बर्फीले पर्वत और जंगल में घूमते और खूब मस्ती करते। गांव से गुजरते हुए उन्होंने देखा कि गांव में आग लग गई। फिर इब्राहिम और इंजन ने सूझबूझ से सबकी जान बचाई। दोनों की दोस्ती और मजबूत होती गई।